गुड इवनिंग एवरीवन। कैसे हैं सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। तो टुडे इज़ 7th ऑफ जुलाई। तो आज की ये न्यूज़ है, पंचायत सचिवों के 239 पद भरने के लिए 20 जुलाई से टाइपिंग टेस्ट। तो 20 से 22 जुलाई तक जो वो तकनीकी शिक्षा बोर्ड जो वो अभ्यर्थियों का टेस्ट लेने वाला है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जब वो एडमिट कार्ड कैसे अपना डाउनलोड कर सकते हैं टाइपिंग के लिए। अगर आपका नंबर जो वो टाइपिंग के लिए पड़ा है तो आप जो वो कैसे वेबसाइट से जो वो किस वेबसाइट से जो वो डाउनलोड करेंगे वो सब कुछ देखेंगे। मैंने जो वो एक तो ये पता नहीं क्या करते हैं कि मेरिट लिस्ट जो वो जारी नहीं की है पूरी तरह से, मतलब कि आपको अपना रोल नंबर डाल के या नेम फादर नेम डाल के जो वो चेक करना पड़ेगा, ठीक है, या साइन इन करके जो वो आप लॉग इन करके जो वो आप कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी ढूँढने के बाद जो वो मुझे पता चला सर्च करने के बाद कि ऐसे जो वो रोल नंबर आपको मतलब कि मिलेगा टाइपिंग के लिए। तो यहाँ पे देखिए क्या-क्या लिखा है कि पहले इसको पढ़ते हैं फिर जो वो डिस्कस करते हैं कि कैसे जो वो डाउनलोड करें। मैंने जो वो काफ़ी सारी वीडियोज़ जो वो देखी यूट्यूब पर, लेकिन वहाँ पे जो वो बताया जा रहा है कि अभी आएगी शाम तक जो वो मेरिट नहीं आई है। लेकिन मेरिट जो वो कैसे निकालनी है, वो मुझे अभी थोड़ी देर पहले पता चला काफ़ी सर्च करके। ठीक है, पंचायत सचिव टाइपिंग टेस्ट के लिए मेरिट लिस्ट तैयार हो गई है, जल्द तय होगी तिथि। हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड पंचायती राज विभाग ने भेजी सूची। तो सबसे पहली बात ये है कि 239 जो वो टोटल पोस्टें थी, ठीक है, और एक पोस्ट के लिए 3 को जो वो यहाँ पे टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पे लिखा भी है भर्ती के लिए लिखित परीक्षा जो वो यहाँ पे देखिए 27,000 ने जो वो दी हुई थी, और पूरा रिकॉर्ड लेने के लिए कहा गया था क्योंकि अभी जो वो उनके पास टाइपिंग के लिए कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं थे। तो जो टाइपिंग टेस्ट जो वो अभी होंगे वो जो वो तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ही लेगा। तो यहाँ पे देखिए, यस, यहाँ पे लिखा है देखिए कि अब बोर्ड इनकी तिथियां तय कर दी है। पंचायत सचिव के एक पद के लिए 3 अभ्यर्थियों के नाम जो वो टेस्ट के लिए भेजे गए हैं। तो आप जो वो 239 मल्टीप्लाई बाई 3 कर लीजिए, ठीक है। तो वो 239 मल्टीप्लाई 3, 9 3 जा 27, 2 11 एंड 1 कैरी 6 7। तो 717 जो टॉप लिस्ट में बनेंगे वो जो वो आप समझाइए कि उनका जो वो नाम आ चुका होगा। अब मेरिट लिस्ट जो वो कैसे देखें या अपना नाम जो वो कैसे सर्च करना है, कहाँ पे सर्च करना है। सबसे बड़ी बात ये है कि आपने जो वो क्या किया कि क्योंकि हिमाचल प्रदेश जो तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला है उसकी वेबसाइट पर नहीं मिलेगा आपको एडमिट कार्ड। आपको एडमिट कार्ड जो वो कहाँ पे मिलेगा, जो इसकी वेबसाइट है, क्या बोलते हैं, पंचायती राज की, ठीक है, तो उस पर आपको एडमिट कार्ड मिलेगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एडमिट कार्ड। तो मैं जो वो सबसे पहले गूगल सर्च कर रहा हूँ, आप जो वो अपने मोबाइल पर या लैपटॉप पर जो वो कर सकते हैं। मैं लैपटॉप पर जो वो यहाँ पे सर्च कर रहा था, लेकिन लैपटॉप जो वो अभी थोड़ा सा काम नहीं कर रहा था, तो मैंने सोचा कि मोबाइल पर ही जो वो आपको बता देते हैं, ठीक है। तो आपने जो वो यहाँ पे क्या सर्च करना है, देखिए HP पंचायत राज जो वो यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ। तो पंचायती राज डिपार्टमेंट हिमाचल प्रदेश, यही जो वो जो सबसे पहले वाली आएगी वहीं पर जो आप क्लिक करेंगे। तो जब मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो आपको ये कुछ इस तरह से पोर्टल खुला हुआ मिलेगा। आपने जो वो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, आपको कहीं पर भी मेरिट लिस्ट की नहीं मिलेगी शायद, या मिल भी सकती है क्योंकि शायद मैंने ध्यान से ना देखा हो, लेकिन काफ़ी सर्च किया मैंने तो यहाँ पे तो नहीं दिखा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, सिंपली आप यहाँ पे ऊपर जो आपको एडमिट कार्ड का वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लिक करिए। तो एडमिट कार्ड न्यू लिखा है। तो एडमिट कार्ड जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे फिर जो वो आ जाता है कि एडमिट कार्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट ऑफ पंचायत सेक्रेटरी। तो इस पर जो वो आपने क्लिक करना है फिर। तो इस पर जैसे क्लिक किया तो आपको एडमिट कार्ड जो वो यहाँ पे सेलेक्ट पोस्ट तो पंचायती राज पर आपने टिक करना है। कैंडिडेट नेम, तो आप जो वो यहाँ पूरा नेम और फादर नेम जो वो वगैरह डालिए, ठीक है। तो फिर जो आप चेक करिए कि आया है कि नहीं आया फाइंड नेम। जैसे मैं जो वो टाइप करता हूँ MA, जैसे मैंने मनोज कुमार जो टाइप किया। कई बार ऐसा हो रहा है कि कैंडिडेट फादर नेम जो वो डाल रहे हैं तो आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आप जो वो पहले अपना नाम ही डालिए सिर्फ, फिर जो वो फाइंड नेम करिए। तो नाम डालने पर ही जो वो आपको कुछ जो भी आपके नाम वाले जितने भी होंगे वो जो वो ओपन हुए यहाँ पे दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मनोज कुमार, ठीक है। तो वो सब कुछ जो वो आप फिर यहाँ पे क्लिक करिए जो आगे, जैसे मैंने मनोज कुमार टिक किया तो 4 जो वो नाम यहाँ पे आ चुके हैं जिनका जो वो मेरिट में नाम आ चुका है, मतलब कि टाइपिंग टेस्ट के लिए आप जाएंगे। तो जैसे मैं जो वो सेकंड पर क्लिक कर रहा हूँ डाउनलोड एडमिट कार्ड, तो एडमिट कार्ड जो यहाँ फिर मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। जैसे मैंने जो अपना मोबाइल नंबर डाल दिया तो फिर जो वो ये कुछ इस तरह से बताएगा। तो PDF आ जाएगी, PDF को डाउनलोड करिए, आपका यहाँ पे रोल नंबर आपको मिल जाएगा, कहाँ पे टेस्ट है, कब जाना है, वो सब कुछ वो आपको बताएगा।
Okay, thank you and have a nice day.